हर जंगल का अपना एक राज होता है। कुछ कहानियां पत्तों में छुपी होती हैं, कुछ हवा के साथ उड़ जाती हैं और कुछ इतनी खूबसूरत होती हैं कि समय भी उन्हें रोक कर सुनता है। उसी जंगल में रहती थी एक नन्ही सी चिड़िया, टुनी। टुनी आम चिड़ियाओं जैसे नहीं थी। उसकी आंखों में चमक थी, पंखों में रंगों की झलक थी और दिल में इतना प्यार था कि पूरा आसमान उससे जान लेता था। हर सुबह जब सूरज बस कल की नींद से उठ ही रहा होता, टुनी गीत गाने लगती और पूरा जंगल जाग जाता। पर टुनी के पास एक और चीज थी जो उसे सबसे अलग बनाती थी, उसका सपना। वो चाहती थी कि एक दिन उसका एक घर हो, ऐसा घर जो सिर्फ घोंसना ना हो बल्कि एक सुंदर महल जैसा हो, फूलों से सजा हुआ, पत्थर नहीं पर मिट्टी की खुशबू से बना हुआ, जिसमें सूरज की रोशनी हर रोज मेहमान बनकर आए और जिसमें दोस्ती और प्यार की गूंज हो। लोग हंसते थे टुनी के सपने पर। कुछ कहते चिड़ियाओं के महल नहीं होते, कुछ कहते छोटी सी हो, सपने इतने बड़े क्यों। पर टुनी हंसती, पंख फैलाती और कहती, सपने हमारे होते हैं, उनकी सीमा दुनिया क्यों तय करे। उसका एक सबसे अच्छा दोस्त था, गोलू तोता। हरा गोल मटोल, हमेशा हंसी से फूला हुआ तोता। गोलू कभी सपने नहीं देखता था, पर टुनी के सपनों पर पूरा भरोसा करता था। एक दिन दोनों नदी के किनारे बैठे थे। पास के पेड़ों में हल्की हवा बज रही थी। टुनी ने आंखों में चमक लेकर कहा, गोलू, मुझे लगता है मेरा घर यहीं कहीं है, मुझे बस ढूंढना है। गोलू हंसकर बोला, और अगर नहीं मिला तो हम बना लेंगे। बस फिर क्या था, टुनी ने फैसला कर लिया। अगले दिन से वो अपना सपना सच करने निकलेगी। अगली सुबह टुनी उड़ी, हवा को चीरते हुए। जंगल इतना बड़ा था कि कभी खत्म ही ना हो। पेड़ों की छांव, फूलों की खुशबू और दूर से गिरती जलप्रपात की गरज, सब एक गीत जैसा लग रहा था। वो सबसे पहले पुरानी बंसी झाड़ी के पास गई। वहां काफी जगह थी, पर वहां अंधेरा ज्यादा था। टुनी ने सोचा, मेरा घर अंधेरे से नहीं, रोशनी से भरा होगा। फिर वो पहाड़ों के पास गई। वहां हवा तेज चलती थी, इतनी तेज कि पंछियों के घोंसले अक्सर टूट जाते। टुनी मुस्कुराई और बोली, मेरा घर हवा से डरता नहीं होगा, पर हवा से लड़ता भी नहीं। दिन बीतते गए। एक सपने के पीछे चिड़िया कितना भाग सकती है, पर टुनी थकी नहीं। हर दिन उसका जज्बा बढ़ता गया। फिर एक दिन सूरज ढल रहा था। आसमान नारंगी था, जैसे किसी ने रंगों की लकीर खींची हो। टुनी ने नदी के पार एक बेजान सूना सा पेड़ देखा, जहां कोई पक्षी नहीं जाता था। वहां एक खामोशी थी, पर एक अजीब सी अमन भी। टुनी धीरे से उस पेड़ के पास उतरी। उसने चारों तरफ देखा। पेड़ की शाखें बिल्कुल जने हुए हाथ जैसी लग रही थी, पर उनके बीच एक छोटा सा खोखला हिस्सा था। अंदर से चमकनी सी नजर आई, जैसे सूरज ने एक कोने में अपना घर बना रखा हो। टुन्नी के दिल ने कहीं अंदर से कहा, यही है। हल्की सी धड़कन, पर साथ ही एतबार भी। अगली सुबह उसने काम शुरू किया। कभी फूलों की पत्तियां लाती, कभी नरम तिनके, कभी चमकदार पत्थर, कभी सुगंधित मिट्टी। गोलू हर वक्त उसके साथ होता, कभी हंसी, कभी शरारत, कभी एनकरेजमेंट। 2 हफ्ते बीत गए और फिर एक दिन जंगल ने कुछ देखा जो उसने पहले कभी नहीं देखा था। एक महल, पर पत्थर का नहीं, न सोने न चांदी का, फूलों का, पन्नों का, हवा का, धूप का। शाखें ऐसे झुकी थीं जैसे मेहमानों का स्वागत कर रही हों। घर के किनारे पर चमकती नदी की परछाई थी। अंदर धूप की लकीरें सीधी गिरती थी जैसे महल के रखवाले हों। और सबसे ऊंची शाख पर टुनी मुस्कुरा रही थी। लोग हैरान थे। पक्षी आकर देखते, फिर चुप हो जाते। उन्हें समझ ही नहीं आता था कि एक छोटी चिड़िया ने इतना बड़ा काम कैसे कर लिया। एक दिन बुलबुल बोली, टुनी, ये महल तुमने अकेले बनाया? टुनी हंसी, नहीं, इससे मेरे सपने ने बनाया, और सपना तब तक संपूर्ण नहीं होता जब तक कोई तुम पर विश्वास न करे। गोलू ने मुझ पर किया।
गोलू लाल होकर छिप गया। पर कहानी यहीं खत्म नहीं होती। एक रात तूफान आया, बिजली चमकी, हवा गरजी, पेड़ झूमने लगे, पूरा जंगल डर गया। सब पक्षी अपने घोंसलों में चिपक गए। टुन्नी अपने महल के दरवाजे पर खड़ी थी। अंदर जाना चाहती थी, पर उसका दिल कह रहा था कि आज जंगल को किसी की जरूरत है। उसने देखा कई छोटे पंछी, बच्चे, गिलहरी, खरगोश अपना घर खो चुके थे। कोई छत नहीं, कोई आसरा नहीं, सब भीगे हुए, ठंडे, डरे हुए। टुन्नी ने पुकारा, आओ, मेरा घर तुम सबका है। महल के दरवाजे खुल गए। अंदर रोशनी थी, गर्मी थी, प्यार था। सब आ गए। कुछ रो पड़े, कुछ शुक्र अदा करने लगे। और रात भर बस महल आवाज देता रहा, तुम अकेले नहीं हो। सुबह जब तूफान थम गया, सूरज निकला, पानी की बूंदें चमक रही थी, तब जंगल समझ गया, महल सपने का नहीं था, महल इंसानियत का था, महल दोस्ती का था, महल अस्तित्व का था। एक पक्षी ने धीरे से कहा, टुन्नी, तुम्हारे पास सबसे बड़ा महल नहीं है, तुम्हारे पास सबसे बड़ा दिल है। टुन्नी बस हल्की सी हंसी हंसी। महल की दीवारें उस हंसी से रोशन हो गईं। समय बीता, जंगल बदला, मौसम बदले, पर एक बात कभी नहीं बदली। टुन्नी का घर कभी अकेला नहीं रहा। वहाँ हमेशा कोई ना कोई मेहमान होता। कभी एक थका हुआ पक्षी, कभी कोई बेघर गिलहरी, कभी कोई उदास तोता। और हर बार टुन्नी वही कहती, घर उसका नहीं होता जिसमें हम रहते हैं, बल्कि उसका होता है जिसे हम बांट सकते हैं। आज भी जब हवा वहां से गुजर कर निकलती है तो कुछ कह जाती है, छोटे पंखों से बड़ा आसमान जीता जा सकता है। और जंगल के लोग कहते हैं कि अगर तुम कभी खो जाओ, थक जाओ, टूट जाओ, तो एक फूलों से सजे महल की तरफ उड़ जाना। वहां एक चिड़िया मिलेगी। वो छोटी होगी, पर उसका प्यार बड़ा होगा। उसका नाम होगा टुन्नी, और उसका घर सबका घर होगा।